दोस्तों बहुत बहुत स्वागत है। अगर दोस्तों आप भी अपने दोस्तों नोटिफिकेशन पर रिंगटोन लगाना चाहते हैं तो दोस्तों रिंगटोन लगा सकते हैं। कैसे लगाएंगे चलिए दोस्तों जान लेते हैं। अभी तक वीडियो को लाइक नहीं किया तो फटाफट वीडियो को लाइक कर देगा। तो करना क्या होगा, सिंपली अपने दोस्तों सेटिंग को ओपन करना है। ठीक है, सेटिंग को ओपन करने के बाद में नीचे आना है। नीचे आने के बाद में यहाँ पर मिलेगा दोस्तों साउंड का ऑप्शन, साउंड वाले ऑप्शन पर क्लिक करना है। ठीक है, नीचे आना है। नीचे आने के बाद में नोटिफिकेशन पर आपको क्लिक करना है और यहाँ पर मिलेगा ऑन द ड्राइव, इस पर क्लिक करना है। कोई भी नोटिफिकेशन पर $1 लगाना चाहते हैं इसको समझिए आपको टिक लगाना है दोस्तों, आपको कट कर देना है इस तरह से। तो दोस्तों ये आपकी रिंगटोन दोस्तों लग चुकी है। तो इस प्रकार से लगा सकते हैं। अगर दोस्तों वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक और चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें।